الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون وقال النبي صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفرصتك قبل شغلك وحياتك قبل موتك أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت عمر ابن میمون ادوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو نصیحت فرما رہے تھے، اغتنم خمسا قبل خمسی، کہ اے فلاں پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھ لے، ان کی قدر کر لے، پانچ چیزوں کی قدر کر لے پانچ چیز آنے سے پہلے اس کو غنیمت سمجھ. سب سے پہلی چیز شبابک قبل حرمک، اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، اپنی صحت کو بیماری سے پہلے، اور اپنی فرصت کو مشغولی سے پہلے، اور اپنی مالداری کو فقیری سے پہلے، اور اپنی زندگی کو موت سے پہلے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی کو نصیحت فرما رہے تھے کہ پانچ چیزوں سے پہلے پانچ چیزوں کی قدر کر لو. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلی چیز فرما رہے ہیں شبابک قبل حرمک، اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، جوانی کی قدر کر لو بڑھاپے سے پہلے. جوانی کی قدر کا مطلب کیا؟ جوانی کو غنیمت سمجھنے کا مطلب کیا؟ آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا بتلانا چاہ رہے ہیں، کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں، کس چیز کی طرف اللہ کے نبی اشارہ فرما رہے ہیں؟ جوانی کی قدر کیا؟ شیخ سعدی علیہ رحمہ فرماتے ہیں در پیری غرغ ظالم می شود پرہیزگار، در جوانی توبہ کردن شیوے پیغمبری. بڑھاپے کی حالت میں تو ظالم بھیڑیا بھی پرہیزگار بن جاتا ہے، کھانے کی طاقت ہی نہیں ہے، اگر کھاتا ہے تو ہضم نہیں کر پاتا، تو ایک ظالم بھیڑیا بھی بڑھاپے میں تسبیح لے کر بیٹھ جاتا ہے. جوانی میں توبہ کرنا یہ پیغمبروں کا شیوا ہے، پیغمبروں کی صفت ہے کہ وہ جوانی ہی میں توبہ کرتے ہیں. کب؟
जबकि पूरी ताकत और जोश होती है, उसके बावजूद वो अल्लाह के लिए अपने जोश, अपने खरोश, अपनी ताकत को दबाते हैं। जवानी की कदर, नौजवान अपनी जवानी की हिफाजत करें, ये जवानी की कदर। किस तरह हिफाजत करें, कैसे हम अपनी जवानी को बचाएं, कैसे हम अपनी जवानी का रुख अल्लाह और उसके रसूल की तरफ करें, आज की मजलिस में हम इसी को देखेंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। काश कि हम हर बात अपने दिल के कानों से सुनने वाले हो जाएं। सर के कानों से बहुत सी बातें सुन ली, लेकिन अल्लाह करे कि अब जितनी भी बातें हम सुने वो दिल के कानों से सुने। मैंने आपको एक वाकया सुनाया था, अगर याद हो तो। मौलाना रूमी रहमतुल्लाही अलैह ने वाकया लिखा है कि एक शख्स बादशाह के पास 3 गुड़िया लेकर आया था। पहली गुड़िया की कीमत 10 रुपए, दूसरी गुड़िया की कीमत 20 रुपए, रुपये तो उस वक्त नहीं था ये हमें और आपको समझने के लिए, और तीसरी गुड़िया की कीमत 1,00,000 रुपए, और वो भी कम बतला रहा हूं। बादशाह बड़ा ताज्जुब हैरान हुआ कि तीनों गुड़िया एक जैसी नजर आती हैं, लेकिन कीमत में इतना फर्क, और तीसरी गुड़िया के बारे में तो कहता है कि ये मैं 1,00,000 बोल रहा हूं, ये भी कम है। उसके वजीर ने कहा, बादशाह सलामत अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं इसका इम्तिहान ले लेता हूं। बादशाह ने इजाजत दे दी। चुनांचे उस वजीर ने एक काड़ी ली, पहली गुड़िया के कान में दाखिल की, जिसकी कीमत सिर्फ 10 रुपए थी। वो एक कान में दाखिल हुई, दूसरी कान से निकल गई। वजीर ने कहा, इसकी कीमत बिल्कुल ठीक। दूसरी गुड़िया के कान में फिर से उसने वही काड़ी दाखिल की, वो काड़ी कान में गई और मुंह से निकल गई। तो वजीर ने कहा, इसकी भी कीमत ठीक। तीसरी गुड़िया के कान में वो काड़ी दाखिल की, वो बाहर नहीं निकली, वो पेट में चली गई। वजीर ने कहा, ये जो कहता है बिल्कुल ठीक कहता है। पहली गुड़िया की मिसाल उस शख्स की सी है कि जो एक बात को इस कान से सुनता है उस कान से निकालता है। बल्कि मैं तो कहा करता हूं कि आजकल के कंप्यूटर के जमाने में पहले के लोग ये करते थे कि इस कान से सुनते थे, इस कान से निकालते थे। आज के कंप्यूटर एरा में चलने वाले लोग वो इस कान से सुनते हैं, उसी कान से निकालते हैं। क्यों? इस कान से गुजरते हुए इस कान से निकलने में काफी ताखिर होती है, तो चलो बगैर ताखिर के इस कान से सुनो, उसी कान से निकालो, अंदर जाने ही मत दो। और दूसरी गुड़िया की मिसाल उस आदमी की सी है, नसीहत सुनता है, दूसरों तक पहुंचाता भी है, लेकिन अमल नहीं करता। तीसरी गुड़िया की मिसाल उस आदमी की है कि जो नसीहत सुनता और खुद अमल करता है, और अल्लाह के नजदीक ऐसे ही लोगों की कदर है। अल्लाह कल कयामत के दिन आपको यह नहीं पूछेंगे कि इतने बयानात सुने आप, जुमा में बराबर हाजिर होते थे, नहीं अल्लाह पूछेंगे, आपको अल्लाह ने जितना इल्म दिया, बयान सुनकर आपको जितनी मालूमात हासिल हुई, इल्म हासिल हुआ, उस पर आपने कितना अमल किया। तो आज हम कोशिश इस बात की करेंगे, जितनी भी बातें अल्लाह जबान से कहलवाए अपनी तौफीक और फजल से, वो हम अमल करेंगे। और आज खास नौजवानों के लिए बयान, बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि आदमी उनको गुनाह समझता है। अब जब गुनाह समझेगा तो जाहिर सी बात है एक ना एक दिन उसको छोड़ देगा, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं कि वो करता है लेकिन गुनाह नहीं समझता। ये गुनाह नहीं हो सकता उसके तसव्वुर में, हालांकि वो भी गुनाह है, गुनाह का पेश खीमा है, स्टेप है टुवर्ड्स गुनाह, गुनाह की तरफ एक कदम है। आदमी का ख्याल भी नहीं जा सकता कि ये भी गुनाह हो सकता है। देखिए, आदमी जिना को बुरा समझता है। हमारे तसव्वुर में जिना किसे कहते हैं? एक खास काम जो मर्द और औरत मिलकर करते हैं, उसी को जिना समझते हैं। हालांकि जिना की और भी बहुत सी किस्में हैं, शायद ही हम लोग शायद उसको जिना समझते हैं। देखिए, मिसाल के तौर पर आदमी कभी ऐसा होता है कि वो किसी लड़की को, औरत को देखता है, अब उस तक वो पहुंच नहीं सकता, तो अब ये क्या करता है, ये नींद वींद तो आती नहीं, बिस्तर में लेट जाता है और तसव्वुरात में उसके साथ वक्त गुजारता है, उस औरत के साथ ख्यालात में उस औरत के साथ वो सब कुछ करता है जो एक मर्द औरत के साथ करता है। अब ये ख्यालात में कर रहा है,
इंग्लिश में उसको क्या कहेंगे, सोलो सेक्स, सोलो अलोन सेक्स। कह रहे दूसरा सेक्स तो आमतौर पर दो पार्टीज के साथ होता है, लेकिन ये आदमी अब वो कादिर नहीं है, कुदरत नहीं है उसके ऊपर, तो अब ये क्या सोलो सेक्स में मुब्तला है। सोलो सेक्स का सबसे पहला स्टेप है ख्याली तसव्वुराती सेक्स। वो ख्यालात में वो पूरे चीजों को लाता है और वो सोचता रहता है और वो ये समझता है ख्यालात में अगर मैं सिर्फ सोचता रहूं तो ये तो जिना नहीं है। हालांकि उलमा ने लिखा है ये भी जिना की एक किस्म है, ये गोया जिना की तरफ कदम बढ़ाना है। और अल्लाह वालों ने यहां तक लिखा है जो ख्यालात में जिना करता है उसके दिल में जुल्मत आती चली जाती है। अल्लाह हमारी आपकी हिफाजत फरमाए। ख्यालात में सोचना ये भी जिना है। फिर गोया एक पहला कदम आपने रखा, अब उससे आगे बढ़कर, उससे आगे बढ़कर जब इंसान एक नौजवान सोचते सोचते एक हद पार करता है और जब कंट्रोल से बाहर होता है, अब कोई चीज उसके सामने नहीं होती, अब ये क्या करता है, खुद से अपनी लज्जत को पूरी करता है। अब खुद से अपनी लज्जत पूरी करने की बहुत सी सूरतें हो सकती है। कभी वो अपना खुद हाथ इस्तेमाल करता है जिसको हम मुश्त जनी कहते हैं। औरतें उंगलियां का इस्तेमाल करती हैं, अंगुश्त जनी जिसको कहते हैं, और वो अपने हाथ से जरिए अपने उज्व को पकड़कर हिलाकर मनी निकालता है और लज्जत हासिल करता है। हालांकि ये भी जिना है। हम शायद ही ऐसे लोग होंगे बहुत से जिसको ये किस्म को हम जिना ही नहीं समझते। क्यों? हमारे तस्वुर में जिना एक खास सूरत बैठी हुई है, उसी को हम जिना समझते हैं। हालांकि ये भी जिना है। अल्लामा आलूसी बगदादी रहमतुल्लाही अलैह ने तफसीर रूहुल मानी में लिखा है कि वह जमहूरुल अइम्मती अला तहरीमिहा वहुवा इंदहुम दाखिलुन फीमा वरा ज़ालिक। क्या फरमाते हैं कि जमहूर उलमा यानी सबके सब उलमा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये काम करना इस्तिमना बिल यद हाथ के जरिए अपनी शहवत को पूरी करना ये हराम है और ये भी वरा ज़ालिका में दाखिल है। वरा ज़ालिका क्या चीज है? मैंने आयत करीमा आपके सामने तिलावत की, 18वां पारा शुरू होता है, 18वां पारा 18th पारा स्टार्ट हुआ, कद अफलहल मुमिनून, तहकीक के कामयाब हो गए वो ईमान वाले, तहकीक के कामयाब हो गए वो ईमान वाले। अफलह, मैंने इसकी तशरीह शायद किसी जुमा में की थी, वक्त नहीं है कि मैं उसकी और दोबारा हूबहू वही तशरीह करूं। मुख्तसरन कामयाबी, ऐसी कामयाबी जिसके बाद नाकामी ना हो, ऐसी खुशी जिसके बाद किसी किस्म का गम ना हो, ऐसा पाना कि जिसके बाद खोना ना हो। अफलह यानी ईमान वालों को अल्लाह ऐसी खुशी देते हैं, ऐसी मसर्रत और फरहत देते हैं जिसके बाद कोई गम नहीं, हुज्न नहीं, मलाल नहीं, रंज नहीं, तकलीफ नहीं। दुनिया की खुशी मिलती है, नो गारंटी। कैसी? नो गारंटी। आदमी सुबह में खुश, शाम में रोता हुआ नजर आएगा। किसी का इंतकाल होता है तो कहते हैं अभी अभी हमारे साथ चाय पीकर गए हैं। दुनिया की खुशी की कोई गारंटी नहीं, लेकिन अल्लाह इस खुशी के बारे में अफलह, उलमा ने लिखा है ऐसी खुशी जिसके बाद गमी नहीं। किन लोगों को, किन ईमान वालों को, वो बतलाई है, बहुत सी थी, मुझे वो पूरे नहीं बतलाना है। उसमें से वल्लज़ीनहुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, ये कामयाबी उन नौजवानों को है जो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करते हैं। खुशी कैसी नौजवानों को मिलेगी? इसी दुनिया में हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे भरपूर जवानी का आलम था, लेकिन जब अल्लाह ने निस्बत उनके दिल में इल्का की तो क्या फरमाते थे, उस निस्बत की बरकत ये कि अब औरत और दीवार में कोई फर्क बाकी नहीं रह गया। मेरे नजदीक औरत और दीवार में अब कोई फर्क बाकी नहीं रहा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उन नौजवानों के लिए ऐसी खुशी जिसके बाद गमी नहीं, ऐसी कामयाबी जिसके बाद नाकामी नहीं। किन लोगों के? जो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करते हैं। इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, मगर अपनी बीवियों और बांदियों के साथ। यानी क्या मतलब?
ये तुम्हारे लिए हलाल हैं। बीवियां और बांदियां, आजकल के जमाने में बांदी नहीं है तो अब क्या रहा? सिर्फ बीवी। बांदी का जमाना तो खत्म हो गया, तो अब अल्लाह ताला फरमा रहे मगर जो अपनी शहवत सिर्फ अपनी बीवी से पूरी करते हैं ये तुम्हारे लिए जायज है। इन्नहुम गैरु मलूमीन, ये तुम्हारे लिए जायज है। फमन इब्तगा वरा ज़ालिका, इस लफ्ज़ को याद रखें, वरा ज़ालिका, अगर कोई नौजवान, अगर कोई शख्स, अगर कोई बंदे मोमिन इसके अलावा कहीं और मुंह मारता है फउलाइका हुमुल आदून, अल्लाह ताला फरमाते हैं यही वो चोर है जिसकी हम पकड़ फरमाएंगे। यही वो लोग हैं जो हद से ज्यादा बढ़ने वाले। वरा ज़ालिका, वरा ज़ालिका यानी शहवत पूरी करने का फितरी तकाजा यह है कि मर्द अपनी बीवी के पास जाए, मर्द अपनी बीवी के पास जाए, और इसके अलावा जो भी तरीका है वरा ज़ालिका वो सारे के सारे हराम। अब उन तरीकों में से एक इस्तिमना बिलयद या इस्तिमता बिलयद, हाथ से अपनी शहवत पूरी करना, यह भी वरा ज़ालिका में दाखिल है। अल्लामा आलूसी बगदादी रहमतुल्लाहि अलैह ने साफ लिखा है कि उलमा ने इसको भी हराम कहा है, यह भी हराम है, बिल्कुल जायज नहीं है। अल्लाह हमारी आपकी हिफाजत फरमाए, वरना अक्सर हमारे नौजवान इस बहुत मोहलिक मर्ज में मुब्तला है और मुब्तला होकर अपनी कीमती जवानी को जाया कर रहे हैं। अल्लाह के नबी उसी को फरमा रहे हैं कि अपनी जवानी की कदर कर लो, अपनी जवानी की हिफाजत कर लो बुढ़ापे से पहले। अब जो आदमी हाथ के जरिए अपनी शहवत को पूरी करता है तो यूं ना समझे कि उससे कुछ नुकसान नहीं होगा, दुनिया ही के अंदर नुकसानात होते हैं। सबसे बड़ा पहला नुकसान, उसके चेहरे से अल्लाह उसके नूर को खत्म कर देते हैं, उसका चेहरा पीला पड़ जाता है। आप देखें जो शख्स इस बीमारी में मुब्तला होता है, इस गंदगी में मुब्तला होता है, उसके आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स होते हैं, उसको देखने वाला ही पहली मर्तबा में कहता है कि तू बीमार लगता है, पीला पड़ जाता है चेहरा, चेहरे से रौनक खत्म की कर दी जाती है, अजीब किस्म का, अजीब किस्म का चेहरा उसका मालूम होता है, चेहरे का नूर खत्म कर दिया जाता है। अल्लाह हमारी आपकी हिफाजत फरमाए। तो सबसे पहली नहूसत इसी दुनिया में शुरू क्या हो जाती है? चेहरे का नूर खत्म कर दिया जाता है, चेहरे पर जो ईमानी कशिश होती है वो कशिश खत्म कर दी जाती है। दूसरी कमजोरी, आसाब कमजोर हो जाते हैं, तबीयत में सुस्ती आती है। और क्या होता है, आसाब जब कमजोर होते हैं तो आदमी को गुस्सा भी बहुत आता है, और ऐसा शख्स बहुत सोने को पसंद करता है, कोई काम करना पसंद नहीं, काम चोर बन जाता है, मामूली काम करेगा तो थकावट महसूस करेगा, आसाब कमजोर, जॉइंट्स पूरे कमजोर हो जाते हैं, वो ऐसा लगेगा कि गोया एक बहुत बड़ा बोझ उठा रहा है, हालांकि एक किलो का बोझ उठाता होता है। इतनी हांकेगा जैसे एक कुत्ता हांकता है, वैसे बिल्कुल जबान निकालकर हांकना शुरू करेगा, सांस लंबी लंबी सांस लेगा, आसाब कमजोर हो जाते हैं। और उसका असर दिल पर क्या होता है, दिल इतना कमजोर हो जाता है कि मामूली मामूली चीज की वजह से वो डरना लगता है, एक अजीब किस्म की जुल्मत वो महसूस करता है। अब उसकी वजह से दिमाग पर असर होता है कि कोई चीज एक तो पहले याद नहीं होती, अगर याद होती है बड़ी मुश्किल से ज्यादा देर तक याद नहीं रहती, भूल जाता है। पढ़ाई के अलावा सब चीजें अच्छी लगती हैं, पढ़ाई में दिल नहीं लगता, अगर दुकानदारी है तो दुकान में बैठने को दिल नहीं लगता, किसी ने नहीं कराया दुकान में बैठने को आपका दिल नहीं हो रहा है तो हमारे अक्सर भाई क्या बोलते हैं, लगता है किसी ने कुछ करनी करा दी, किसी की करनी नहीं है, तेरी खुद अपनी करतूत है, ये तेरी वो नहूसत है जो चली आ रही है। दिल के ऊपर यह असर, दिल और दिमाग ऐसे कमजोर होते हैं, अब निस्यानता यह होता है, एक काम वो 15 मिनट पहले किया होता है उसे खुद को याद नहीं होता कि मैंने ये काम किया, इतना कमजोर होता चला, जाहिरी जिस्म उसका इतना कमजोर होता है कि वो दिन ब दिन हड्डियों का ढांचा होता है, खून की कमी की वजह से अगर वो थोड़ी देर चलता भी है तो उसे कहीं थोड़ी देर आराम करना जरूरी होता, बैठना पड़ता है,
सांस इतनी तेज चलती है, दिल की धड़कन इतनी तेज होती है, वो एक आम इंसान से बिल्कुल हटकर हो जाता है ये सारी बीमारियां। और कभी ऐसा होता है कि जो आदमी इस बीमारी में मुब्तला हो तो बैठा होता है, जब खड़ा होता है तो आंखों के सामने अंधेरा भी आता है, उसे भूख भी नहीं लगती, क्यों? सारा ध्यान सारा तसव्वुर एक चीज पर रहता है कि मुझे वो करना है, और जब तक वो नहीं करता वो उसको चैन ही नहीं आता, भूख भी नहीं लगती। डॉक्टर्स कहते हैं कि आदमी अपने सेहतमंद है कैसे पता चले। एक डॉक्टर साहब ने कहा कि अगर उसको भूख लग रही है तो समझ लेना चाहिए कि वो सेहतमंद है, और जहां भूख नहीं लग रही है, खाने को जी नहीं चाह रहा है, तो समझ लीजिए बीमार है। आमतौर पर हम देखते हैं कि जो आदमी 3-4 मरतबा खाने वाला होता है, जब बुखार आती है तो गंजी भी पी नहीं जाती है। क्यों भाई? जिस्म बीमार है। बिल्कुल यही हाल वो आदमी जो मुश्तजनी में मुब्तला होता है, उसे भूख ही नहीं लगती। अब जब भूख नहीं लगेगी, खाना नहीं खाएगा, खाना नहीं खाएगा तो जाहिर है जिस्म भी ढीला ढाला, बल्कि ऐसा होगा कि वो अपनी भरपूर जवानी में 18-20 साल में 100 साल का बूढ़ा लगेगा। चेहरे ही पर मरियल, फिर अब उसके असल मर्दानी कुव्वत पर वो इस बीमारी में मुब्तला हो होकर वो अपनी मर्दानी कुव्वत भी खो देता है। यहां तक कि जब शादी होती है, 1 महीने में ही बीवी रुखसत हो जाती है। बड़े डॉक्टर हैं, 1.5 लाख रुपये इनकम है, लेकिन बीवी कहती है वो 1.5 लाख रुपए लेकर मैं क्या करूं, मुझे इंसानी फितरत के एतबार से जो चीज चाहिए वो तो है नहीं। 1.5 लाख रुपए कमाई वाले को ठोकर मार देगी औरत। अब ये हजरत क्या करेंगे? ये मैं फर्जी बातें नहीं बतला रहा हूं, जो फैक्ट हुआ है वो आपके सामने रख रहा हूं। ये 1.5 लाख रुपए कमाने वाला डॉक्टर अब अपने घर में चेहरा दिखाने के लायक नहीं, दुनिया में जिल्लत और रुसवाई, अपने घर में बाप देखकर रोता है कि मैंने मेरे बेटे को इतनी मेहनत से डॉक्टर बनाया, क्या ये दिन देखने के लिए? अब वो डॉक्टर मुआशरे में चलने फिरने के लायक नहीं। आज रमजान के बाद बेंगलोर में जाना हुआ, 10 रोज वहां कयाम रहा। उस कयाम के दौरान जिस फ्लैट में मैं रुका हुआ था वहां कुछ मैगजीन आती थी। अब मैगजीन खोलना एक बड़ा मसला है, क्योंकि मैगजीन के सरे वरक एक माशाल्लाह बुरका पोश बुरके में पहनी हुई लड़की रहती है। खोलने से डरा, हिम्मत करके मैंने वो मैगजीन ली, इंडेक्स तलाश किया, वहां सवाल जवाब भी होते हैं, तो मैंने वो सवाल जवाब का सेक्शन निकाला। अब उसमें एक नौजवान सवाल कर रहा है, एक नौजवान, उसने सवाल किया कि एक साहब मुझे मेरे पास आए, और वो नौजवान मुब्तला था मुश्तजनी में, मुश्तजनी में हाथ के जरिए अपनी शहवत पूरी करता था। तो उसने सवाल किया कि मेरे एक साथी ने मुझे कहा अगर मैं ये बीमारी में मुब्तला रहा तो मैं जवानी में 100 साल का बूढ़ा लगूंगा, 100 साल का बूढ़ा लगूंगा। अब ये जवाब दे रहा है, ये शैतान का चेला जवाब दे रहा है, देन एवरीबडी वुड लुक 100 ईयर्स ओल्ड। क्या कह रहा है? अच्छा, अगर कोई आदमी ये काम करता है कि अपनी शहवत को हाथ के जरिए पूरा करता है, तो आपके दोस्त के कहने के मुताबिक वो 20 साल में 100 साल का लगेगा, तो सब लोग 100 साल के लगना चाहिए। सबसे पहला देखिए वो शैतान क्या कह रहा है कि सब लोग इस काम में मुब्तला। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जिसको बचाए वो वहां पहुंचते भी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वो क्या जवाब दे रहा है? देन एवरीबडी वुड लुक 100 ईयर्स ओल्ड। अब आगे का जुमला उस शैतान मरदूद का क्या? डोंट कीप ऑन लिसनिंग टू इग्नोरेंट पीपल। अल्लाह अकबर, तुम बेवकूफ जाहिलों की बात मत सुना करो यार, यानी कैरी ऑन। अब वो नौजवान की जब जवानी पूरी तबाह और बर्बाद हो जाएगी, अब उसको वो शैतान को गालियां देगा, तब कुछ काम नहीं आएगा, कुछ काम नहीं आएगा। ये सब शैतान के चेले हैं जो खास हमारे नौजवानों को तबाह और बर्बाद करना चाहते हैं। नौजवानों, ये काम, अगर तुम इस काम में मुब्तला हो, कभी तुम्हारी इस दुनिया में भी तरक्की नहीं हो सकती, आखिरत तो बर्बाद हो ही जाएगी। दुनिया में जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह हमें हमारी हिफाजत करते रहे। इसको हम जिना समझते ही नहीं,
हालांकि यह भी जिना की किस्म है। वरा ज़ालिक, एक बहुत बड़े मुफस्सिर की बात मैंने भी आपके सामने रखी, अल्लामा आलूसी बगदादी, वो भी कहते हैं जमहूर यानी सबके सब उलमा ने इस बात को कहा है कि आदमी का हाथ के जरिए अपनी शहवत को पूरा करना ये भी जिना में दाखिल है, जिना से कोई अलग चीज नहीं है, ये भी जिना में दाखिल है। अगर अब तक हम करते आए अब तौबा कर लें, अल्लाह ताला बड़े गफूर रहीम, वो माफ करने पर कुदरत रखते हैं। मैं आखिर में आपको बतलाऊंगा कितने गफूर कितने रहीम हैं। ये भी जिना है। अल्लाह हमारे नौजवानों की खास करके हिफाजत फरमाए। ये जो शहवत पूरे करने के तरीके जो शैतानी लोग बतलाते हैं इसके ऊपर आप कतअन ना जाएं। अगर किसी को शहवत भड़कती है तो वो उस वक्त अल्लाह के सामने फौरन बैठ जाए और दुआ करते रहे कि अल्लाह मैं बड़ा कमजोर, देख मैं कितना कमजोर हूं, मैं अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर सकता, ये अल्लाह आप हमारी मदद कीजिए। ये तीर बहदफ कर ये काम हमारा दुआ में लग जाना, तीर बहदफ यानी टारगेट के ऊपर हमने निशाना लगा दिया गया, उसी वक्त हमारी शहवत कंट्रोल में आ गई, हम अपने आप को अल्लाह के सामने डाल दें, ये भी जिना है। हदीस में आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल ऐनानि तज़नियान व ज़िनाहुमा अन-नज़र, आंखें भी जिना करती हैं और उनका जिना देखना है। हम क्या समझते हैं कि सिर्फ अगर नजरबाजी कर ले तो ये कोई बुरी बात नहीं है, कर ले सकते हैं, बॉयफ्रेंड है गर्लफ्रेंड है या तो सिर्फ फ्रेंड है, सिर्फ सिर्फ कहने से खाली कहने से काम नहीं चलता, नजरबाजी ये भी जिना है। खुद सही हदीस सुना रहा हूं आपको, कोई ज़ईफ हदीस नहीं। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, आंख भी जिना करती हैं और उनका जिना क्या है, देखना। कभी ऐसा हुआ होगा जब जिना हजरत डॉक्टर अब्दुल हई कुद्दस सिर्रहु अल्लाह ताला उनकी कब्र को बहुत नूर से भर दे, अजीब और गरीब बातें फरमाया करते थे। कभी अगर नौजवान के अंदर शहवत भड़कती है कि बदनिगाही करूं तो वो थोड़ी देर तसव्वुर करे, अच्छा अगर मैं बदनिगाही करता ऐसी हालत में अगर मुझे मेरे अब्बा देख ले या मेरी बहन देख ले, मेरा भाई देख ले, मेरी बीवी देख ले, मेरा बेटा देख ले, तो मैं फिर भी बदनिगाही करूंगा, नहीं करूंगा, वो छोड़ देगा। अगर कल कयामत के दिन बाद मतलब ऐसा हुआ होगा कि कोई आदमी गुनाह करना चाह रहा था लेकिन सामने एक बच्चा खड़ा हुआ था, वो बच्चा देख रहा इसलिए उसने गुनाह छोड़ दिया, कल कयामत के दिन अगर अल्लाह हमें पूछ ले कि वो बच्चे के देखने की वजह से तूने गुनाह को छोड़ दिया, तेरे दिल में बच्चे का डर था और तुझे ये ख्याल नहीं था कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा हूं, तेरे दिल में उस बच्चे से भी ज्यादा मेरी अहमियत नहीं, क्या जवाब देंगे? बदनिगाही कर रहे हैं कर रहे हैं, दुनिया वालों का डर है वो रब्बुल आलमीन का डर कहां गया? क्या जवाब देंगे अल्लाह को कल कयामत के दिन अगर पूछ ले कि तेरे दिल में मेरी इतनी भी औकात नहीं, उस बच्चे से भी ज्यादा औकात नहीं मेरी, बच्चे की औकात तो तेरे दिल में है, मेरी कोई औकात नहीं, क्या जवाब दोगे ईमान वालों? नौजवानों हम क्या जवाब दे सकेंगे अल्लाह? जिना हुमा अन-नज़्र, आंखों का जिना है देखना, बदनिगाही करना। वल उज़ुनानि ज़िनाहुमा अल इस्तिमाअ, आंखें भी जिना करती हैं, कान भी जिना करता है, और कान का जिना क्या है, सुनना। कान भी जिना करता है, हां कान भी जिना करता है, कान का जिना क्या है, सुनना। क्या सुनना? फहश, जोक्स, एक बैठा सुना रहा है जोक और दूसरा सुन रहा है, ये कानों का जिना। फिर गाने सुनना, क्या सुनना, गाने सुनना, जिन गानों को सुनकर आदमी के जज्बात भड़कते हैं, बैठा हुआ आदमी खड़ा हो जाता है। आपको मालूम है एक अल्लाह वाले ने एक अजीब और गरीब तहकीक की, मैं मुस्तकिल इंशाअल्लाह उस पर बात करूंगा आपके सामने। मुख्तसरन पहले जो गाने सुने जाते थे वो सिर्फ दिल बहलाने के लिए, टेंशन दूर करने के लिए, तकरीबन 1920 से 1950 तक का जमाना, ये तहकीक के साथ हजरत ने बात लिखी, ऐसे अलर्ट अप नहीं लिखी। 1920 से 1950 तक सिर्फ मकसद क्या कि थके जहन को रिलैक्स करना,
पहले हमारे खुद एक डॉक्टर साहब थे, वो एग्जाम देकर आते थे एमबीबीएस की, उनके पास एक कैसेट थी पुराने गानों की। वो एक मरतबा मुझे कहने लगे कि ये एग्जाम का टेंशन खत्म होने के साथ मैं पहले वो गाने सुन लेता हूं और मुझे सुकून मिलता है। क्या मिलता है? सुकून मिलता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें हमारा सुकून कुरान की तिलावत में रखा, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सुकून हासिल करता था, अच्छी नींद लगती थी। फिर 1950 से 1985 तक, 1985 तक ताजिरों ने अपनी तिजारत का जरिया बनाया। वो किस एतबार से? अगर कोई गलोकार, कोई सिंगर बहुत पॉपुलर हो जाता तो अब ताजिर लोग क्या करते, वो उसे अपने इश्तिहार एम्बेसडर, ब्रांड एम्बेसडर, सॉरी सिर्फ एम्बेसडर नहीं, ब्रांड एम्बेसडर। वो ब्रांड उनका होता है और सारों की बैंड बजाता है। तो ब्रांड एम्बेसडर बनाते हैं, और कंपनी अगर कपड़े की है तो उसको वो कपड़े पहनाते तो जो कंपनी बनाने वाली है। और हमारे जो नस्ल होती है नौजवानों की, जब वो देखता है कि एक पॉपुलर हीरो ये कपड़े पहन रहा है, अब चाहे वो कहीं भी फटे क्यों ना हो वो ऐसे ही कपड़े पहनेंगे। तिजारत के लिए इस्तेमाल किया। अब पेप्सी है, पेप्सी कोई पीता नहीं, लेकिन अगर वो पॉपुलर सिंगर या हीरो अगर वो एड में उसको दिखाता है कि वो पी रहा है, अब नहीं पीने वाला भी पिएगा। क्यों? वो फख्र करेगा वो फुला पी रहा है। फुला शख्स पहले जिलेट को इस्तेमाल नहीं करता था, अब क्रिकेटर्स को उस पर लगा दिया कि वो सब लोग जिलेट इस्तेमाल कर रहे हैं, अब दिखाते हुए यूं यूं खुजाएगा। कोई नहीं, एक औरत ने अंगूठी पहनी थी नई सोने की, तो अब कोई उसकी तरफ तवज्जो नहीं कर रहा है, तो अब क्या? हां मैं वहां गई थी, यूं दिखाती। आदमी की एक फितरत है। तो 85 तक क्या हुआ, ताजिरों ने उसे अपने मतलब पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया। म्यूजिक को पॉपुलर जो भी था उसको, एक मामूली पेन है भाई, पेन खरीदना है, पेन का एड दिखा देने के लिए एक माशाल्लाह एक औरत आएगी। अब वो पेन को देखेगा या औरत को देखेगा? पेन तो बेचारी इतनी छोटी होती है, वो तो कहीं नजर भी नहीं आती, अल्लाह। लेकिन जब किसी की अक्ल मारी जाती है, मत मारी जाती है, तो ये सारी चीजें करता है भाई। शुरू में क्या हुआ भाई, जींस पहना करता था, फिर क्या हुआ, टोन जींस आ गई। टोन जींस क्या? टोन जींस, एक मर्तबा एक साहब ने उस वक्त के जमाने में, ले मैं बताता हूं आपको टोन जींस क्या है। वर्ल्ड दिस वीक न्यूज पहले लगती थी, वो मुझे ले गए, दिखाए कि एक जंगल में लेकर गए, बहुत बड़ा जींस का बंडल था, दूर रखा और वहां से शूट किया, और कुछ लोग कैंची लेकर उसको बराबर वहां से काट रहे हैं। मैंने पूछा अगर शूट करते करते कहीं गलत जगह शूट हो गई तब भी वैसे भी पहनते हैं? टोन जींस, फटे हुए कपड़े पहन रहे हैं। फटे हुए कपड़े तो फकीर लोग पहना करते थे। नहीं नहीं, फुलां पॉप सिंगर ने पहना था इसलिए हम भी पहन रहे हैं। अल्लाह अकबर। सबसे बड़ी जिल्लत यह है कि आदमी दूसरों की नक्काली करे, सबसे बड़ी इज्जत यह है कि लोग तुझे देखकर अमल करें। अब वो जैसे पहन रहे हैं, बाल कैसे रखेंगे, साइड से पूरा कट और बीच में ऐसे खड़े रखेंगे। वो एक जानवर आता है, अगर उसको हाथ लगाने जाएंगे वो कांटे खड़े कर देता है, क्या कहते हैं उसको? पॉर्क्यूपाइन। जी पॉर्क्यूपाइन। अगर आप उसको हाथ लगाएंगे वो फौरन पूरे कांटे खड़े कर देगा। अब उनको भी देखेंगे भाई, इनको कौन हाथ लगा रहा है, ये भी पॉर्क्यूपाइन बने फिर रहे हैं। ऐसे बाल क्यों? फुला पॉप सिंगर ने ऐसे किया था। अल्लाह हमें अक्ल के नाखून चबाने की तौफीक अता फरमाए। तो 85 तक उन्होंने, ताजिरों ने उसको इस्तेमाल किया, और 85 से 2000 तक वो म्यूजिक इतनी घर कर चुकी थी कि अब इंसान के अकीदे बदलने के लिए इस्तेमाल होने लगी। एक मुस्तकिल लंबी बहस है, वक्त नहीं है कि मैं सारी चीजें आपके सामने बतलाऊं। अल उज़ुनान ज़िनाहुमा अल इस्तिमा, कान भी जिना करते हैं और उनका जिना क्या है? सुनना। आप देखें, एक आदमी माशाल्लाह सारी चीजें छोड़ देता है, नमाज पाबंदी के साथ शुरू करता है, तहज्जुद भी पढ़ लेता है, लेकिन कभी बाय चांस, कभी बाय चांस पुराना गाना लगता है। पुराना, जैसे एक हमारे बुजुर्ग ने मुझे आकर कहा था
कोहिनूर रंगीन होकर आया। मौलाना कोहिनूर देखे तो क्या गुनाह नहीं है, पुराना पिक्चर है। हाँ भाई फतवा लगा दिया। पुराना अगर गाना शुरू हो जाता है तो एक साहिब निस्बत अपने जमाने के पॉप सिंगर थे, अल्लाह ने ऐसा दिल बदला कि वो साहिब निस्बत हो गए, फिर भी वो अपने शेख से शिकायत करते हैं कि जब पुराना गाना लगता है तो मैं बेकाबू हो जाता हूं। गाने के अंदर ये तासीर है। जिनाहुमा अल इस्तिमा, हम मोबाइल में ट्यून्स रखते हैं, ट्यून्स रखने से पहले अच्छी तरह से सोच लो कहीं ये ट्यून सीधे मेरे ईमान पर तो अटैक नहीं कर रही है। मैं अगर मैं सीधी सादी ट्यून रखूंगा तो क्या बुराई है, गाने ही की ट्यून क्या रखना जरूरी है। मुझे तो सिर्फ पता चलना चाहिए कि मेरा फोन आया है, तो आप तो रिंग में भी रख सकते हैं। कोई दूसरी नाच की ट्यून रखिए अगर रखना, उलेमा ने उसको भी मना किया। सीधी सादी ट्यून्स रखिए। एक अल्लाह का बंदा है, जब से मोबाइल लिया है वो हमेशा वो साइलेंट में रहता है, झगड़ा ही नहीं। लेकिन अगर आपको ट्यून रखना है तो सीधी सादी ट्यून रखिए। ये गाने के ट्यून क्यों रखते हैं, अल्लाह हमें आफियत के साथ इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये इनका जिना क्या है, सुनना। अल्लाह इन कान के जिना से भी बचाए। ये मैं वो सारी चीजें आपको बतला रहा हूं जिसको हम जिना नहीं समझते। एक हदीस में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लअन युतअना फी रअसि अहदिकुम बिमखीतिम मिन हदीदिन खैरुन लहू मिन अन यमस्स इमरातन ला यहिल्लु लहू। तुम्हारे सर में सुई के जरिए जख्म करना ये बहुत बेहतर है इस बात से कि तुम नामहरम औरत को जाकर हाथ लगाओ, छुओ उसे। तुम जितने हाथ लगाओगे, जहां जहां का हाथ लगाओगे, जिस अंदाज से उसे टच करोगे, ये सारा जिना शुमार किया जाएगा। बहुत भीड़ थी, धीरे धीरे खिसक कर जाकर हाथ लगाया, कौन देखने वाला। वकालू, वहां होगा वयौमा युहशरु अअदाउल्लाहि इलन नारि फहुम युज़ऊन हत्ता इज़ामा जाऊहा शहीद अलैहिम समऊहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम बिमा कानू यअमलून। तो भीड़ में खिसकते खिसकते जिस हाथ के जरिए छुआ था, कोई दूसरा नहीं देखा था, कल अल्लाह कयामत के दिन इसी हाथ को बोलने की ताकत देंगे, यही हाथ तेरे खिलाफ गवाही देगा। अल्लाह पैर बोलेंगे ये इतने धीरे धीरे खिसक रहा था, और खिसकते खिसकते जब वो एक डेस्टिनेशन पर पहुंच गया, हाथ गएगा, उसने मुझे यहां से पकड़ा था, ऐसे पकड़ा था, यहां यहां छुआ था, इतनी देर तक छुआ था, अब क्या कहेगा, कोई नहीं देख रहा, यही तेरे आजा तेरे खिलाफ गवाही दे। मत करो गुनाह, अपनी दुनिया की जिंदगी को जहन्नम बना लो। ये वो सूरतें जिसको हम जीना समझते नहीं, सिर्फ हाथ लगा लिया। एक नौजवान कहता है कि अल्लाह की कुदरत को देखने जा रहे, अल्लाह की कुदरत। मैंने बतलाया था एक शख्स हजरत थानवी के पास आकर यही कहने लगा कि अल्लाह की बनाई हुई कुदरत को बतला रहे हैं, देख रहे हम कि कितनी अच्छी अच्छी हसीन हसीन चीजें बनाई हैं। हजरत थानवी ने क्या जवाब दिया था, तो ठीक है तू एक काम कर, अपनी मां को नंगी कर और मां की शर्मगाह को देख कि इतनी छोटी जगह से तुझ जैसा नालायक कैसे बाहर आया। जब अल्लाह वाले भी जोश में आते हैं तो ऐसे जवाब दिया करते हैं। ये वो सूरतें हैं जिसको हम जिना नहीं समझते। बीवी के साथ भी जिना होता है, अल्लाहु अकबर। बीवी तो हलाल है, भी कुरान ने कहा इल्ला अला अज़वाजिहिम। बीवी के साथ भी जिना मत करो। हमने कभी सोचा भी नहीं बीवी के साथ भी जिना हो सकता है। हां आज मैं आपको बतलाऊंगा। वयसअलूनका अनिल महीज, कुरान मजीद दूसरा पारा। जो शादीशुदा लोग हैं अच्छी तरह से सुन ले, अपने दिलों के कानों को पूरा खोल दे। बीवी के साथ भी जिना है, वो क्या, वयसअलूनका अनिल महीज قل هو اذن فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن। जब बीवी नापाक होती है कुछ दिनों में, जिसको हैज कहते हैं, इंग्लिश में एमसी कहते हैं, अगर कोई शोहर अपनी बीवी के साथ
नापाकी की हालत में हम बिस्तरी करता है वो भी जिना है, वो भी हराम है। फअतज़िलुन निसा फिल महीज़, बहुत बड़ा गुनाह है। मैंने किसी मौके पर अर्ज किया था, जो बाप हैं वो हॉल को देखकर शादी तय करते हैं, अल्लाह के लिए हॉल अगर न मिले, अल्लाह के घर खुले हैं, आओ यहां मस्जिद में। पहले जमाने में लड़की को पूछकर निकाह तय हुआ करता था, आज के जमाने में हॉल का डेट देखकर तय करते हैं। कभी ऐसा होता है कि वो लड़की इस लायक नहीं होती कि शोहर के करीब जाए, मगर ये नौजवान जो अपने आप को कंट्रोल करके रखा होता है शादी होने के बाद, अब उस बेचारे को कंट्रोल नहीं होता। और अगर वो दोनों मियां बीवी नापाकी की हालत में मिलते हैं, उनको तो गुनाह होगा, इनका सारा गुनाह उन जिम्मेदारों पर होगा जो हाल की फिक्र करते थे लेकिन इस बात की फिक्र नहीं किए कि अल्लाह और उसके रसूल का क्या होगा, उनके हुक्म पर अमल करने का क्या होगा। ये जो हमारे मासूम बच्चे गुनाह में मुब्तला हो गए, उसके जिम्मेदार कौन होंगे? हॉल को छोड़ो, तुम अपने आखिरत की फिक्र करो, आखिरत को सामने रखकर काम करो। तो औरत के साथ हालत हैज में करना ये भी हराम। फिर बीवी के साथ और क्या, मन अता इमरात हो फी दुबुरिया, जो शख्स अपनी बीवी के, ये सारी बातें खुलकर इसलिए बता रहा हूं कहीं कल कयामत के दिन अल्लाह अगर मुझे पूछ ले कि ये सारी चीजें बतलानी थी, तुझे एक जगह दी थी कि तू लोगों तक हमारा दीन पहुंचा दे, तूने क्यों नहीं पहुंचाया और लोग गलत करते रहे। मैं ये सारी चीजें कुरान की बतला रहा हूं, अपनी नहीं। दूसरा पारा, रुकू नंबर याद नहीं है, दूसरे पारा, पौना पारा खत्म होता है वहां, ये आखिरी रुकू है पौने पारे का। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जो शख्स अपनी बीवी के साथ पीछे के रास्ते से अगर हम बिस्तरी करेगा, यह भी जिना में शुमार किया जाएगा। अल्लाह ताला ऐसे शख्स की तरफ नजरे करम नहीं करेंगे, रहमत की नजर नहीं करेंगे, उसके लिए दर्दनाक अजाब होगा, दर्दनाक अजाब। ये तो हदीस के अल्फाज, कुरानी मजीद, निसाउकुम हर्सुल लकुम, अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती है। क्या फरमा रहे हैं? तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती है। उलमा ने अजीब व गरीब तशरी की है, यहां अल्लाह ताला ने जो लफ्ज लिया औरतों के लिए खेती, आदमी कैसी जमीन में बीज बोता है? मंजर जमीन में। आप फॉरेन कंट्रीज में जाकर देखें, हमारे इंडिया में तो शायद ये निजाम ना हो, अगर किसी को खेती करना होता है तो पहले वहां के दो एक्सपर्टीज हैं उनको बुलाया जाएगा, वो एक्सपर्ट्स आएंगे, वो आपके खेत का मुआयना करेंगे और थोड़ी इधर की थोड़ी इधर की मिट्टी ले जाएंगे, और रिसर्च सेंटर होता है वहां उस पर रिसर्च करेंगे कि मिट्टी किसके काबिल है, खजूर बोने के, चावल, जारी, किस चीज के लायक है। अब वो रिसर्च करने के बाद उस किसान से कॉन्टेक्ट करेंगे और कहेंगे आपकी जमीन चावल के लायक है, आप चावल बोइए, वो चावल बोएगा। आपकी जमीन जारी के लायक है, जारी बोएगा। मैंने आपको मिसाल दी थी, पूरी जमीन यकसा नहीं है। अब खजूर का बीज है, अगर हम अरबस्तान में बोएंगे बेहतरीन किस्म का खजूर आएगा। एक मरतबा ऐसा हुआ, चलो हम बोएंगे, हमारी अहलिया ने बोया वो खजूर का बीज, अजवा यहां हमारे पीछे घर के, खजूर तो नहीं उगा, क्या होगा? सेंदूला उगा। क्या होगा? सेंदूला। हम लोग कहते हैं ना सेंदूला, आपने खाया होगा, सेंदूला होगा। अल्लाह ताला भी फरमा रहे हैं औरतें तुम्हारी खेती है, तो ऐसी जमीन में बीज बो जहां फसल उग सके। पीछे सिर्फ नापाकी होती है, फसल कहां उगेगी? सामने की राह से। निसाउकुम हर्स से भी पता चलता है कि पीछे करना हराम है, पीछे करना हराम। नौजवानों सुन लो, ये शरीयत की बातें सुना रहा हूं, सिर्फ ऐसे सुनकर उड़ाना नहीं है इसको। बीवी के साथ भी जिना हो सकता है। फतावा रहीमिया में एक सवाल एक नौजवान ने लिखकर भेजा हजरत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब लाजपुरी रहमतुल्लाह अलैह को, कि अगर कोई नौजवान ये सुने, इसलिए कह रहा हूं कि आज के भेड़ियों ने हमारे नौजवानों को भी इतना बिगाड़ दिया कि जो हमारे नबी और अल्लाह और उसके रसूल का जो तरीका, फितरी तरीका था, उसको छोड़कर जानवरों का तरीका, कुत्तों का तरीका, कुत्तों के तरीके ऊपर डाल दिया है।
उस नौजवान ने क्या लिखा, अगर कोई नौजवान अपनी बीवी की शर्मगाह को चूमे तो यह जायज है क्या? नहीं, जाहिरी शर्मगाह तो पाक है। हजरत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब लाजपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने अजीब व गरीब जवाब लिखा उसका, यकीनन जाहिरी शर्मगाह पाक है, लेकिन जरूरी नहीं कि हर वो चीज जो पाक हो उसको चाटा जाए। मिसाल दी हजरत ने, नाक से जो रुतुबत निकलती है वो पाक है। देखिए, आपने वजू कर लिया और नाक साफ कर लिया तो आपका वजू नहीं टूटा, या नाक से कोई चीज आपकी निकली, रुतुबत निकली और आपके कपड़ों पर लग गई, जाइए किसी भी आलिम से पूछे वो कपड़ा नापाक होता है क्या? कोई आलिम नहीं कहेंगे नापाक हो, पाक है। अब नाक की रुतुबत पाक है तो कोई आदमी चाटता है उसको? भाई पाक है। ये सब दरिंदों का तरीका है। मां आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैं मेरे आका की सबसे चहीती बीवी थी, लेकिन मैंने जिंदगी भर नाक के नीचे का हिस्सा अल्लाह के नबी का देखा ही नहीं। अल्लाह अकबर, बीवी ने नहीं देखा, कैसी इफ्फत, कैसी पाकदामनी होगी, बीवी ने नहीं देखा। हम कुत्ते भेड़ियों से भी दरगुजर हो गए, उनसे भी ज्यादा निचले पड़ गए, उन शैतानों के तरीकों को अपनाया, आका के तरीकों को छोड़ दिया। नौजवानों, हम कहां जाकर पड़ गए? और एक बात मैं आपको बतलाऊं, जो गैर फितरी तरीका है उसमें सुकून नहीं मिलेगा, सुकून नामुमकिन, ना आपको ना आपके पार्टनर को कभी सुकून नहीं मिलेगा। ये सारी वो नहुसतें हैं जो हमारे मुआशरे में भी राइज हो गई हैं, अल्लाह अपने फजल से इसको दूर कर दे। ये वो सूरतें थी, और भी बहुत सी सूरतें हैं, वक्त हो गया, मैं आइंदा जुमा अगर मौका मिला तो जरूर बतलाऊंगा, और आपसे खास करके नौजवानों से कि आप आए और सुने इन चीजों को। ये वो सारी सूरतें हैं, ख्याली जिना, हाथ के जरिए जिना, ये सारी चीजें हमारी जवानी को बर्बाद करके रहेंगी, हमारी जवानी हमसे निकल जाएगी। अब तक हम ये गुनाह करते थे, अब क्या करें? उलमा ने लिखा है 25वां पारा, अल्लाह ताला ने जो फरमाया, वहुवल्लज़ी यकबलु तौबत व यअफू अनिस सय्यिआत। अल्लाह की जात कैसी? अल्लाह की जात वो है जो तौबा को कबूल करती है, व यअफू अनिस सय्यिआत, और गुनाहों को माफ कर दी है। तुम सच्चे दिल से अल्लाह से तौबा करो, अब तुम चाहे उस बीमारी के कितने ही गहराई में पहुंच चुके होगे, अल्लाह अपनी रहमत की रस्सी डालकर तुम्हें निकालेगा जरूर। मायूस मत हो, इन्नहु ला यैअसु मिन रौहिल्लाह इल्लल कौमुल काफिरून। वो तो काफिर का काम है कि वो मायूस हो जाता है, ईमान वाला आखिरी सांस तक वो अल्लाह की उम्मीद लगाए हुआ। एक शराबी था, जिंदगी भर शराब में गुजार दी, शराब पीते पीते उसकी जिंदगी, अब मौत भी आ रही है, शराब ही की हालत में आ गई। उसका एक बहुत करीबी दोस्त था, उसका तो इंतकाल हो गया शराबी का, कभी कभी अल्लाह इबरत के लिए बतला देते हैं। उसके करीबी दोस्त ने उसको ख्वाब में देखा कि वो शराबी जन्नत के मजे लूट रहा है, वो शराबी जन्नत के मजे लूट रहा है। बड़े ताज्जुब से उसने पूछा कि तू तो जिंदगी ने तो शराब भर गुजार दी, तेरी जिंदगी ही शराबी ही थी, फिर ये इनामात कैसे? उसने कहा, अखीर उम्र में, एक मोमिन का मामला देखिए, अखीर उम्र में मुझे अपनी जिंदगी पर बड़ा पछतावा हुआ, मैंने अल्लाह से कुछ इल्तिजा की, कुछ अशआर में इल्तिजा की, वह अशआर मेरे घर में लिखे हुए हैं। ये शख्स गया, उन अशआर को लिया और वह अशआर को पढ़ा, पढ़ने के बाद उसने भी एक चीख मारी और कहा, यकीनन ये अशआर ऐसे हैं कि उस पर अल्लाह यकीनन मग़फ़िरत करेंगे, चीख मारी और उसका भी इंतकाल हो गया। वह अशआर क्या थे? वह अशआर उस शराबी ने एक अफसोस के साथ, हसरत के साथ लिखा, क्या? या रब्बी इन अज़्मत ज़ुनूबी कसरतन, ए अल्लाह, ए मेरे रब, यकीनन मेरे गुनाह हद से ज्यादा बढ़ गए हैं। फलकद अलिम तो भी अन्न अकवक आजमू, लेकिन मुझे यकीन है, मालूम है कि तेरी माफी तो उससे कहीं ज्यादा बड़ी हुई। इनकुनता वलक फलकद अलिम तो भी अन्न अकवक आजमू इनकान ला यर्जू का इल्ला मुहसिनू, अगर सिर्फ नेक लोग तुझसे दुआ करके अपनी दुआएं पूरी करेंगे तो हम मुजरिम गुनहगार किसको पुकारेंगे। कितने हसरत के साथ वो कह रहा, अदऊ का
कमा अमरतनी तजर्रुआ, ए अल्लाह इस आखिरी उम्र में बड़ी गिरियाजारी के साथ तेरे सामने हाथ फैलाया हूं, बहुत आजीज और इंकिसारी के साथ। इन रदत्त बियदई का फमन जा यरहमू, ए अल्लाह अगर तूने मुझे अपने दर से धुतकार दिया तो तू ही बता तेरे अलावा मुझ पर कौन रहम करेगा। ये वो अशआर थे। उस शराबी ने कहे, जिंदगी भर शराब में गुजार दी, अल्लाह ने उसको माफ कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह नौजवानों तुमने तो कभी शराब नहीं पी, बल्कि तुम तो उस होटल में भी नहीं जाते जहां शराब पिकती है, क्या बताऊं हमें उस गिलास में पानी ला कर दे जिसमें शराब देती हो, तुम तो इतना एहतियात करते हो। अल्लाह उस शराबी को माफ कर सकता है, तुम शराब नहीं पीते तुम्हें माफ नहीं करेगा। आओ सच्चे दिल से अल्लाह से तौबा करो कि अल्लाह अब तक मैं इस गुनाह में मुब्तला था, आज के बाद कभी इंशाअल्लाह कभी भी ते उस गुनाह की तरफ नहीं रुख करूंगा, कभी मैं अपने हाथ के जरिए वो शहवत पूरी नहीं करूंगा, कभी ख्यालात में अपने वक्त को नहीं गुजारूंगा, अब मेरा ख्याल होगा क्या होगा, अल्लाहुम्मा जअल वसाविस कल्बी खशियतक व ज़िक्रक वजअल हिम्मती व हवाया फीमा तुहिब्बु व तरदा। ये दुआ मैं इंशाल्लाह बोर्ड के ऊपर लिखूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किसको सिखाई, ख्यालात बहुत परेशान जिसको करते हैं, वो नहीं सोचना चाहता शैतान फिर भी सुलझाता है, उनके लिए बेहतरीन टैबलेट बेहतरीन कैप्सूल क्या अल्लाह के नबी फरमाते, अल्लाहुम्मा जअल वसाविस कल्बी, ए अल्लाह मेरे दिल के वसवसों को तेरा जिक्र बना दे, तेरी खशियत बना दे, जब भी मेरे दिल में कोई ख्याल आए तेरे खौफ का ख्याल आए, तेरा ख्याल आए, तेरा जिक्र आए। वजअल हिम्मती व हवाया फीमा तुहिब्बु व तरदा, मेरी हिम्मत को मेरी ताकत को उन चीजों में लगा दे जिसको आप पसंद करते हो, आप मोहब्बत करते हो, आप उससे राजी होते हो। तो हर नौजवान ये दुआ करे, देखिए इंशाल्लाह आपके सारे खदशात आपके सारे वसवसे बदल जाएंगे इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा जअल वसाविस कल्बी खशियतक व ज़िक्रक वजअल हिम्मती व हवाया फीमा तुहिब्बू व तरजा। बहुत हो चुका गुनाहों भरी जिंदगी गुजार कर, अब आओ अल्लाह के लिए नेक बन जाए, अल्लाह की इबादत में जिंदगी गुजारे। अब आपके दिल में ऐसी ठंडक आएगी कि वो ठंडक पूरी दुनिया मिलकर आपको नहीं पहुंचा सकेगी। आओ गुनाहों भरी जिंदगी से तौबा कर लो और आओ अल्लाह के अर्श के साए की तैयारी करो। अल्लाह तो उन नौजवानों को साया देगा जो कहेगा इन्नी अखाफुल्लाह, मुझे तो अल्लाह का डर लग रहा है, वो गुनाह से भाग रहा है, वो यूसुफ की इख्तिदा कर रहा है, वो सुलेमान इब्ने यसार बन रहा है, वो जुलेखा वाला यूसुफ बनने की कोशिश कर रहा है। तुम कोशिश करो अल्लाह तुम तक खुद पहुंच जाए। तू एक कदम बढ़ा तू चलकर आ अल्लाह दौड़कर आएगा। शर्त है हम एक कदम बढ़ाए, अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।